जी भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। ये देखें, मैं बाहर निकला हूँ और ये स्नो स्टॉर्म टाइप का है। ये घर के बाहर का सीन है। ये देखें, गाड़ियाँ हटी हुई हैं सारी और स्नो हल में नज़र आ ही रही होगी। ये देखें, ये 2 दिन की वार्निंग है। कल भी थी, आज भी है। आज तो बहुत बहुत सीवियर किस्म का है। ये देखें, तो अगर वो दूर मेरी वो वाइट वाली वैन अगर आ रही है, उसको क्रॉस करता हूँ। ये वैन जो है ना, ये देखो ये कैसी, ये तो हवा चलती हुई तो नज़र आ रही होगी। ये भी आएगा अभी दिन के को तकरीबन 3 सवा 3 हो रहे। ये कम से कम ये सेम सिलसिला 12 घंटे तक रहेगा मज़ीद। टिपिकल कैलेंडरों में नहीं जिस तरह से होता है ये। This is what called the windstorm. ये सस्काटून में इस वक्त वार्निंग है विंडस्टॉर्म की। आप लोग कितनी खतरनाक इस वक्त विंड है यहाँ पे। 2 डेज़ की वार्निंग है। यहाँ पे खड़ा होना मुश्किल हो गया। ये देखिए, ये तो दरख्त का बिल्कुल वो सीन है जो कि हम कैलेंडरों में देखते हैं। इससे ज़्यादा आगे जाना जो है वो आसान नहीं है। नवंबर का अभी स्टार्ट है। आज 8 नवंबर है और कॉन्टिन्यूसली 2 दिन का स्टॉर्म एक्सपेक्टेड है। और कल रात से मुसलसल स्नो हो रही है और आज भी सारा दिन स्नो है। सारी रोड्स, सारा एरिया सब ब्लॉक है। अब कल मंडे है, कल ये स्नो जो है वो साफ़ करेंगे। जब स्नो हो रही होती है उस दौरान साफ़ नहीं करते क्योंकि उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। जब ख़त्म हो जाती है उसके बाद वो साफ़ करते। ये हमारा कंपाउंड है, ये नॉन स्टॉप स्नो हो रही है। ये सामने हमारी गाड़ी है, एक ब्लैक और एक पीछे वाइट वाली तो पूरी कवर है।
जब नाक में बिल्कुल जाती है स्नो तो आपको इनहेल करने में भी प्रॉब्लम होती है। आई थिंक इट्स -20 नाउ। और इन सारे दरख्तों के पत्ते भी अब ऑब्वियसली 6 मंथ्स तक के लिए ये ऐसे ही रहेंगे। ये वॉकवे है, यहाँ पर कहीं वॉकवे, इधर कहीं वॉकवे जो कि नज़र नहीं आ रहा, बिल्कुल कवर हो चुका है स्नो से। आज और वैसे भी संडे है तो लोग वैसे भी घर पर हैं। दिस इज़ द वेदर ऑफ कनाडा। ये जो पूरा एरिया है यहाँ घास हुआ करती थी एक दौर में, जो कि अब कुछ नज़र नहीं आ रहा। सामने वाला वॉकवे भी सारा कवर हो चुका है। ये आपसे शेयर करना था।